Will now be recorded. What's up? Happy Christmas to you. God blessing you. Today was a very, very good day for you. Yes. Round of applause to all the people who have passed their exam. Exam is saath-saath. We have a discussion on a very important topic today. And that is the induction that for some of you will be applicable straight away. Are there some students in the CAF complete? Oh, yeah, there are some students? Yes, we are. Come on, be happy. We have a few students. For you, this training process is starting. Maybe it's already started for some firms. And for the remaining firms, the applications will be opening very soon. Baki sare students ke liye, this is something that is very far away. Very far away? It's not too far away. So it's important to learn, to know, to understand the expectations of the students, of the trainee students, ke firms aapse kya cheez expect karte hain. And I think our after session will be focused a lot on this, is what is the expectation from the trainee students. Meri aapse ye request hogi, aapne is seminar ke andar, the thing that you need to take away from the seminar is what a firm like Ferguson, what a firm like PwC is looking for, or wo maine qualities apne andar kaise le gaya. Meri ek ye advice hogi, aapne jo questions poochne, wo aapne questions is tarah ke poochne hain which will bring the self improvement in you, which will help you understand ki ji wo qualities kya hai that I need to build on. Aur ye jo baki questions hote hain na ki sir application kab khulegi, form mein kya dalna hai, theek hai, mera transfer Islamabad ho sakta hai ya Karachi ho sakta hai, they are not that relevant right. Theek hai ji, aap is tarah ke questions aap is presentation ke andar do understand. PwC, if you go for the interview, wo aapne kya cheez assess kar rahe honge? What will they be looking for? Studies mein kya dekh rahe honge? Baki activities mein kya dekh rahe honge? And ye jo baki procedural questions hain, wo jab time aayega to wo hum aapko bhi help kar lenge aur wo one-on-one aapki counseling bhi ho jayegi. So with that, I am very happy to say that we are joined by two excellent representatives from PwC. I'd like to introduce Mr. Abdullah, he's manager at PwC, and Mr. Aleem Zubair, senior manager at PwC. Aleem Saab is also associated with PAC as visiting faculty member. He teaches audit in the final level. So with a huge round of applause, please welcome them. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम तो आप लोगों को मालूम हो चुका है, अलीम जुबैर. आवाज मेरी सब तक पहुंच गई? अच्छा जी, बुनियादी सा तारुफ मैं पहले अपना करा था. चलो आए और आज मैं उधर 8 साल से मैनेजरियल पोजीशन पे काम कर रहा हूँ. और सून आफ्टर ज्वाइनिंग द फर्म as part of the managerial team, I have been involved in the recruitment of trainees from across the profession. और जाहिर है उसमें लाहौर में पैक में से सबसे ज्यादा कैंडिडेट हमारे सामने आते हैं. एंड बेस्ड ऑन दैट एक्सपीरियंस और जो यूनिवर्सिटी के हमारे एफर्गसन के जो क्राइटेरिया हैं उनकी बुनियाद पे आप लोगों से थोड़ी सी गपशप करेंगे.
as I said, better you hoga ki aap logon ke jitne bhi questions hum le sake unki taraf aaye. To while Abdullah thoda sa introduce kar rahe hain, ek choti si is presentation mein se run through karenge, it won't take too long, and then we'll open the house for questions from you guys. Ji, I joined producing in 2011, and since then I am associated with the firm and in different capacities. Like I joined as an article trainee, and then got promoted to system manager and then manager. So I think we should start. अच्छा जी, ए फर्गसन के बारे में कुछ बुनियादी बातें फर्म के बारे में आगे चल के हम करते हैं. जो प्रोफेशन है उसके बारे में तो आई अंडरस्टैंड कि बुनियादी इंफॉर्मेशन आप सब लोगों के पास मौजूद है, क्योंकि आप लोग इस प्रोफेशन में आए हुए भी. इट्स बीन हर किसी को आई बिलीव एक साल से ज्यादा का अर्सा तो क्या होगा, डेढ़ साल दो साल तक आप लोग पहुंच गए होंगे. So you are invested in this profession. What I would initially, like you to understand is that this profession, jiska naam chartered accountancy hai, is although focused or jo core subject hai wo accountancy hai, lekin accountancy tak sirf mehdood nahi rehti jab hum apni professional services ki baat karte hain. और जो कुछ भी हम चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफर करते हैं दुनिया को, वो इज नॉट टिपिकली लिमिटेड टू अकाउंटेंसी. इट इज रिफ्लेक्टेड इन योर सब्जेक्ट्स एज वेल. जब आप लोग पढ़ते हैं तो आप लोग अकाउंटिंग के अलावा लॉज भी पढ़े हैं, टैक्स लॉज भी पढ़े हैं, और मैनेजमेंट की चीजें भी पढ़े हैं. और जब आप आगे पढ़ेंगे तो आप बिजनेस फाइनेंस डिसीजंस के बारे में भी पढ़ेंगे, बिजनेस मैनेजमेंट के बारे में पढ़ेंगे. तो द पॉइंट टू नोट हियर इज दैट चार्टर्ड अकाउंटेंट्स जिनको आप प्रोफेशनली काम करते देखेंगे, तो आप चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर्स के अलावा उनको चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर्स, उनको चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स तक जाते देखेंगे और डायरेक्टर्स की पोजीशंस पे जाते देखेंगे. सो इन इंडस्ट्री जब आप काम कर रहे होंगे तो आप मैनेजमेंट के साथ बिजनेस रन करने में भी हेल्प करने तक पहुंचेंगे. तो एक पार्ट तो ये हो गया कि जिस तरीके से हम सर्व करते हैं. दूसरा जो तरीका है वो ये कि जिस रोल में मैं काम कर रहा हूं, अब्दुल्ला काम कर रहे हैं, वी आर पार्ट ऑफ अ प्रोफेशनल सर्विस ऑर्गेनाइजेशन. चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म का हिस्सा है. तो चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म भी जो उसकी कोर सर्विसेज है, वन ऑफ द इंपॉर्टेंट सर्विसेज इज कि वो ऑडिट की सर्विसेज देते हैं. लेकिन और उसके अंदर आप ऑडिट क्या कर रहे होते हैं, अकाउंटेंसी को ऑडिट कर रहे होते हैं, तो दैट्स अ कोर एरिया. लेकिन हमारी सर्विसेज आर नॉट लिमिटेड टू दैट. उसके अलावा एज यू गाइस वुड नो के टैक्सेशन की सर्विसेज भी होती हैं, एडवाइजरी भी होती है, मुख्तलिफ तरह की कंसल्टेंसी होती है. हम लोगों का एक बड़ा स्ट्रॉन्ग विंग आईटी कंसल्टेंसी है, जिसके अंदर हम आईटी सिस्टम्स इंप्लीमेंटेशन में क्लाइंट्स हेल्प करते हैं. तो इस गुफ्तगू से, इन पॉइंटर से गुफ्तगू करने का मकसद ये है कि सिंस द सर्विसेज दैट आर रेंडर्ड are not limited to only accountancy, the skill set that we look for is not limited to being only a good accountant. Iske andar jo qualities hame chahiye hoti hain umman, they are broader than just being simple plain debit credit wale accountants. Wo uski ahmiyat itni zyada hai ki usko hum ye samajhte hain ki for everyone who is coming into this profession or who professionally एक फर्म तक पहुंच गया, हम ये समझते हैं कि एवरीवन हैज दैट अचीव. उसको तो बेसलाइन के ऊपर ये समझा जाता है कि ये तो है ही. ये हर वो शख्स के जो अपनी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन को परस्यू करने के लिए एक फर्म तक पहुंच गया है, तो ये चीजें तो कवर्ड हैं. अब इससे आगे की बात की जाए, सो दैट्स द डिफरेंस बिटवीन द टू. सो आप लोगों के जो सब्जेक्ट्स भी हैं जो आप पढ़ते हैं, जैसे इंडिकेशन की जिसकी मैं बात कर रहा था, अकाउंटिंग, ऑडिटिंग, बिजनेस मैनेजमेंट, बिजनेस डिसीजन मेकिंग, फाइनेंशियल डिसीजन मेकिंग, कॉर्पोरेट लॉज, इकोनॉमिक्स, तो ये सब वो चीजें हैं कि जिनकी एप्लीकेशन इनटू द रियल लाइफ हम लोग कर रहे हैं. और ये भी एक क्विक सी स्लाइड है, आई एम श्योर आप सब लोग मुझसे ज्यादा रेलिवेंट और इक्विप्ड होंगे नॉलेजेस के साथ. फिर जब आप फाइनल के लिए पढ़ने के लिए आएंगे तो फिर अगेन सब्जेक्ट्स जो हैं वो एडवांस हो गए, रिपोर्टिंग, लॉज भी सारे एडवांस स्टेज के हैं, बिजनेस मैनेजमेंट, फाइनेंस, सीएंस, और फिर नाउ
these two papers are going to be more indicative of the level of maturity that a chartered accountant has. MSAs ke andar multi-subject assessment is not changing the way the subject, the underlying subjects, the underlying syllabus is. It is changing the way we think about our syllabus, changing the way we think about that same reporting, that same corporate law, that same auditing. और उसको हम जब क्योंकि जब मैं रियल लाइफ में मसले हल कर रहा होता हूँ तो ऐसा नहीं होता कि चीजें आइसोलेशन में, जब आप रिपोर्टिंग का मसला हल कर रहे होते हैं तो उन्हीं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर लॉ का मसला भी होता है, उन्हीं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर टैक्स का मसला भी होता है, उसी मैनेजमेंट को साथ अपने जो फाइनेंशियल डिसीजंस है उनको भी देखना होता है, जो फाइनेंशियल डिसीजंस मेक कर रहा होता है उसको लॉ को अपनी रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स को भी साथ देखना पड़ता है. सो दैट्स व्हाई अ लॉट ऑफ मैच्योरिटी is required from a professional. Ye cheez hamesha yaad rakhiyega about this profession, which makes us different from any other profession, is that it is not mere education, it is a professional qualification. So jo professional hota hai usko he has to cover all these bases. So ye to bunyadi si, again still I am still at some of the theoretical things. Now a brief introduction of our firm as well. आप लोग एट दिस स्टेज जाहिर है बुनियादी से इंफॉर्मेशन आप लोगों के पास फर्म्स के बारे में होती है, लेकिन माय फर्म फर्गसन एंड कंपनी इज वन ऑफ द लीडिंग फर्म्स, एक सबसे पुरानी प्रैक्टिसेस में से है पाकिस्तान में. सब कॉन्टिनेंट में हम लोग तकसीम से पहले थे, उसके बाद भी एस्टैब्लिश हुए, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑर्डिनेंस आया तो उसके अंदर फर्म बन गए. तो लार्जेस्ट फर्म्स इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स एम्प्लॉयड हम हैं, इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ पार्टनर्स भी ज्यादा हैं, साइज भी बड़ा है, और जाहिर है ये सब चीजें इन्हीं के साथ आपका बिजनेस आपकी क्लाइंटेल वो सारी चीजें हैं. तो इन सब चीजों के ऊपर मैं आई वॉन्ट टेक टू मच टाइम ऑन दिस. और उसके अलावा आप लोगों ने PwC का नाम भी सुना है. वी आर द फर्म, द पाकिस्तान फर्म इज AF Ferguson and Company, एक पाकिस्तान की जाट में पार्टनरशिप है, एंड इट हैज इट्स ओन स्ट्रॉन्ग होल्ड, इट्स ओन स्ट्रॉन्ग ब्रांड नेम. लेकिन इसके अलावा वी ऑल्सो टेक प्राइड इन बीइंग अ मेंबर फर्म ऑफ PwC नेटवर्क. PwC को भी आप लोगों को ब्रीफ इंट्रोडक्शन तो जरूर होगा कि वन ऑफ द लीडिंग चार्टर्ड फर्म्स, प्रोफेशनल सर्विसेज की फर्म्स अक्रॉस द ग्लोब है. तो हम यहाँ पे उनकी मेंबर फर्म है. तो ये तो एक बुनियादी फर्म का इंट्रोडक्शन है. आई एम श्योर यू कैन फाइंड अ लॉट मोर अबाउट अस थ्रू आवर वेबसाइट्स, और जनरली भी दुनिया में बहुत सी इंफॉर्मेशन है. तो हमारे ऑफिसेस तीन जगह पे हैं और एम्प्लॉयज भी काफी सारे हैं. तमाम सेक्टर्स के अंदर सर्विसेज हैं हमारी. हमारे क्लाइंट्स आपको रिटेल बिजनेस के लोग भी मिलेंगे, मैन्युफैक्चरिंग के भी मिलेंगे, आपको सर्विस सेक्टर के लोग भी मिलेंगे, हेल्थ एजुकेशन सर्विस सेक्टर, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर मुख्तलिफ सेक्टर्स के अंदर काम करने वाले, तो बड़ा स्ट्रॉन्ग फुटहोल्ड क्लाइंट है. तो भारत हमारी फर्म का है. नाउ कमिंग टू द मेन बिट ऑफ माय डिस्कशन विद यू, माय प्रेजेंटेशन, के हमारी वो कौन सी, नाउ फ्रॉम दिस पॉइंट ऑनवर्ड्स ये वो बातें जिनके इंट्रोडक्शन में भी आपसे सर कह रहे थे कि दीज आर द थिंग्स दैट वी वैल्यू, दीज आर द थिंग दैट वी आर ऑलवेज लुकिंग फॉर. और यहां से आगे अगर किसी चीज को आप याद रखना चाहें, नोट करना चाहें तो जरूर कीजिए. अच्छा, ये जो बातें हैं ये वो बातें हैं कि जिनकी इनको एक्सप्लेन करते हुए आई बी एडिंग मोर टू देम एज वेल, बट दीज आर द वो कोर पॉइंटर्स, द कोर क्वालिटीज, द कोर competencies that we look for in our team members. And everyone applying in our firm is a potential team member. तो हम उसको उस नजरिए से देखते हैं कि वो इन qualities के ऊपर कितना ज्यादा पूरा उतर सकता है. तो इसमें जो पहली चीज आपके सामने है, that is acting with integrity. Integrity क्या है? ये आपका आप लोगों ने थ्योरेटिकली जिस चीज को पढ़ा है उसकी आप उसमें समरी समझ लीजिए. वो आपने अपने ऑडिट के अंदर आई एम श्योर बहुत से लोग पढ़ चुके होंगे या पढ़ रहे होंगे. दैट इज अ कोड ऑफ एथिक्स दैट एवरी प्रोफेशनल हैज. इट्स नॉट
a code of ethics is for every professional, लेकिन उसके बाद जो एवरी अकाउंटेंट है उसका भी अपना कोड ऑफ एथिक्स है. कोई भी प्रोफेशनल उसका अपना एक कोड ऑफ एथिक्स जरूर होता है और फिर अकाउंटेंट से कोड ऑफ एथिक्स आप लोग पढ़ते हैं और उस कोड ऑफ एथिक्स के अंदर वो पूरे कोड में जो पहली बात नजर आती है दैट इज एक्टिंग विद इंटेग्रिटी. तो इंटेग्रिटी का मतलब क्या है कि आपने ईमानदारी से फ्री फ्रॉम बायस अपराइट खुलूस के साथ आपने काम करना होता है. सो एंड देन ऑल द थिंग्स फॉलो थ्रू. उसके बाद आपकी चाहे वो कॉन्फिडेंशियलिटी हो या आपका प्रोफेशनल बिहेवियर हो या आपने इंडिपेंडेंस शो करनी हो वो जितनी भी बातें हैं दे फॉलो थ्रू दिस कोर प्रिंसिपल कि वी वांट पीपल हु एक्ट विद इंटेग्रिटी. नाउ एज अ पोटेंशियल कैंडिडेट व्हाट हैपेंस इज दैट वी आर टॉकिंग अबाउट पीपल हु आर कमिंग फ्रॉम ऑल सॉर्ट्स ऑफ बैकग्राउंड्स और हम इस चीज के अंदर बहुत pride लेते हैं कि the people who come into our firm and successfully qualify और बड़े दुनिया में कामयाबी के साथ जिंदगी गुजारे हैं both within our firm, out of our firm, qualify करने के बाद across the globe, the people who come in from varying backgrounds. So हमारे पास लोग इंडिया से, बलूचिस्तान के छोटे कस्बों से, गिलगित बल्तिस्तान से, भावलपुर से, सदर्न पंजाब से, हर तरफ से. और आप लोगों में से भी कितने लोग हैं जो लाहौर से बाहर से ताल्लुक रखते हैं. So, अब मैं इसमें से फर्दर एरियाज निकालना शुरू करूंगा तो इन दिस प्लॉट पूरा पाकिस्तान तकरीबन कवर हो जाएगा. तो सिर्फ वो इलाके जिनको कराची कैटर करता है उसके अलावा बहुत से ऐसे लोग थे जो इस्लामाबाद भी पोटेंशियली जा सकते हैं. दे आल्सो कम टू लाहौर टू स्टडीज एंड फॉर प्रोफेशनल ट्रेनिंग. तो इस वजह से वी हैव अ डाइवर्स एनवायरमेंट. हमारे पास हर तरह के लोग हमारी फर्म में होते भी हैं और हमारी फर्म में एप्लीकेशन लेके as candidates appear भी होने आते हैं. So through our screening process के जो जिसके अंदर you guys might have a basic idea के test और interview दोनों के regime हम follow करते हैं. तो उस process के दौरान we are assessing these qualities के जिसके अंदर से मैंने पहली quality का बात किया acting with integrity. Now this will not be ये जो चीजें हम असेस करते हैं अपने इंटरव्यू प्रोसेस में अपने इंडक्शन प्रोसेस में ये कोई येस और नो की कोई चेकलिस्ट नहीं होती. बट थ्रू आवर डिस्कशंस थ्रू द क्वेश्चंस वी ऑलवेज असेस के चीजों के ऊपर कोई शख्स कहां पे अपने आप को प्रेजेंट करने में कामयाब हो रहा है. अच्छा उसके बाद ये जो दूसरी बात है दैट इज मेकिंग अ डिफरेंस ये हमारी फर्म की स्कोर कॉम्पिटेंसी क्वालिटी में शामिल है जिसमें हम प्राइड लेते हैं कि हम चाहते हैं कि जब कोई हमसे सर्विसेज लेने आता है तो उसको कोई एडिशनल कोई डिफरेंट वैल्यू महसूस हो. इसको आप वैल्यू एडेड सर्विसेज कहते हैं या कुछ इस्तेमाल करते हैं. सो इफ यू वर्किंग इफ यू एम्प्लॉय आर फर्म टू वर्क फॉर योर एंटिटी तो उनको कोई फर्क नजर आना चाहिए. दैट डिफरेंस कम्स थ्रू क्वालिटी दैट डिफरेंस कम्स थ्रू एफिशिएंसी दैट डिफरेंस कम्स थ्रू the effectiveness of our work. So, ye sab cheeze mila ke hum to how do we make sure ke difference aaye aur kis tarah se hamare teams isme contribute karti hain. We have to be technically sound, we have to be up to date with our knowledge, with our experience, we have to be good at accessing the knowledge that is available to us. Aajkal ke zamane ke andar नॉलेज बेस बहुत वसी से अवेलेबल है और सबके पास अवेलेबल है. उसके बाद द एलिमेंट ऑफ केयर ये हम लोगों के एक इंटरनल कोड के अंदर एक बड़ी अहम बात है कि और इसकी गुफ्तगू में इससे अगले एलिमेंट के साथ मिलकर करता हूँ विच इज वर्किंग टूगेदर. हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि फॉर एनी चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म और मैं अपनी फर्म की बात खुल के कर सकता हूँ कि most of the time when you are part of a firm you will be working in teams. hum log koi chartered accountancy ke andar hum koi full loan ranger nahi hota is profession ke andar. you always have to work in teams. aap audits kar rahe ho koi aur services provide kar rahe ho to what we want is the people to demonstrate their ability to work well in the team. what does that mean?
दैट मींस कि आपकी एक एमिएबल पर्सनालिटी हो, आप लोगों से खुश मिजाजी से यू कैन बिल्ड रिलेशनशिप्स, आप यू नॉट रूड, यू नॉट टू इंट्रोवर्ट, जाहिर है किसी की अपनी पर्सनैलिटी होती है, लेकिन बीइंग टू शाई एंड रिलक्टेंट टू टॉक वुड मीन के आपके साथ काम करने वाले लोग स्ट्रगल करेंगे. यही पे जो अगला एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है, और ये बात आपके साथ कोई भी किसी भी प्रोफेशनल जगह पे आप इंडक्शन ले रहे हो, इट डज नॉट इवन हैव टू बी चार्टर्ड ऑन फर्म, आपको हर कोई ये बताएगा कि कहीं पे भी इंडक्शन के लिए, रिक्रूटमेंट के लिए वन ऑफ द की एलिमेंट्स इज द एबिलिटी विद विच यू प्रेजेंट योरसेल्फ, विच इज विच इंक्लूड्स योर कम्युनिकेशन स्किल्स. तो आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स है, और जो मैंने पहले लफ्ज इस्तेमाल किया था, इट वॉज अ ब्रॉडर वर्ड के हाउ डू यू प्रेजेंट योरसेल्फ. और इसके अंदर जैसे कि पिछले दिनों यहाँ पे एक और सेमिनार हो रहा था, द वे यू ड्रेस, द वे यू टॉक, द वे यू वॉक, सारा कुछ उसमें शामिल होता है. और इसके अंदर जाहिर है जब आप एक प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में आते हैं, यू ब्रिंग अ लॉट ऑफ इंप्रूवमेंट इन योर पर्सनालिटी ओवर देयर एज वेल. लेकिन इवन फॉर स्टार्ट एंड इवन विद कंपैरिजन टू द होल लॉट, यू हैव टू बी एबल टू स्टैंड आउट एज अ पॉजिटिव पर्सनालिटी. आपको बात करने में रिलक्टेंट नहीं होना चाहिए, आपको खुल के बात करनी चाहिए, आपको हर जबान से मुराद कि हमारे यहाँ उर्दू और अंग्रेजी में दो कॉमन बोलने वाली ज़बानें हैं, इन दोनों के अंदर यू शुड बी कॉन्फिडेंट टू स्पीक. फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली हम लोग बिजनेस कम्युनिकेशन की ज़बान अंग्रेजी है, तो है, तो इस वजह से आप लोग देखोगे कि हम लोगों का जो इंडक्शन का टेस्ट है उसके अंदर हाफ ऑफ इट इज एप्टीट्यूड टेस्ट के, जिसके अंदर एमसीक्यूज होते हैं मैथ्स के, इंग्लिश के और एप्टीट्यूड के बारे में. And half of it is essay writing. So we want to see before even we meet someone the ability to express themselves. आप अपनी writing skills के जरिए, वो किसी भी मौजू के ऊपर ऐसे होता है, उसके ऊपर आप किस तरीके से अपने आप को express कर सकते हैं. And that brings me to the other part कि आप अपने आप को express करना हो through an essay, or for that matter through communication, through talking to someone. तो talking to someone के लिए you should have something to talk about. One of the reasons why आपने कभी ये लतीफा नहीं सुना होगा कि एक अकाउंटेंट ने चार लोगों में गया, he walks into a room, कभी ऐसा तो लतीफा आपने नहीं सुना, क्योंकि अंदर जाए तो कोई इंटरेस्टिंग बात ही नहीं करता. So hence there is no such joke कि जिसके अंदर अकाउंटेंट जाए वो बात करे और किसी को मजा आए, इसलिए कभी ऐसा तो लतीफा. We lack, accountants generally lack the ability to talk. और वो इसलिए कि हम ये समझ लेते हैं कि our ability to interpret international financial reporting standard and companies act 1984 या companies act 2016 को interpret करने की जो हमारी जो वो सलाहियत है, that is enough. It unfortunately is not. Even if आपको ये चीजें आना at the bare minimum. ये तो दुरुस्त है कि आपने एक अच्छा प्रोफेशनल बनना है, चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना है, तो ये चीजें तो बेयर मिनिमम है. लेकिन वी डू नॉट सेटल फॉर बेयर मिनिमम, यू शुड नॉट सेटल फॉर बेयर मिनिमम. आपने तो द बेस्ट की तरफ जाना है, द टॉप की तरफ जाना है, अपने कैरियर में, अपनी जिंदगी में, अपनी प्रोफेशनल सर्विसेज में, आप जो कुछ भी करें यू हैव टू एम फॉर कि आप जितना अच्छा कर सके. तो इसलिए ये जो सिर्फ आपका अपने सब्जेक्ट्स, आपको फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, लॉ, टैक्स और ऑडिट, इसके स्टैंडर्ड्स याद हैं, आपको स्टैंडर्ड्स के सवाल करने आते हैं और आपने पिछले 5 साल के सारे पेपर उठे हाथ से सॉल्व कर लिए हैं, इट इज एसेंशियल फॉर यू कि आप उसकी वजह से पेपर पास कर लेंगे. बट ऑलवेज रिमेंबर कि व्हेन यू कम टू अ फर्म, व्हेन यू कम टू अस, व्हेन यू कम टू बोर्ड फर्म, इट इज गोइंग टू बी द बेयर मिनिमम. क्योंकि आईकेट के पेपर्स इन रिलेटिवली क्विकर टाइम तो हमारे पास आने वाले सभी कैंडिडेट्स कर चुके हैं. सो अब उससे आगे की बात, ठीक है, मेरे पास अगर 200, 300, 400 लोग जो है वो आके अपीयर होते हैं टेस्ट में और इंटरव्यू में, तो ये क्राइटेरिया सबमिट कर चुके हैं. अब उन 200 में से 300 में से इस दफा माशाल्लाह रिजल्ट बड़ा अच्छा है, तो द इनफ्लो, द अवेलेबिलिटी ऑफ गुड स्टूडेंट्स इज
only going to increase for the firms. So now every one of you has a challenge कि आपने उस सारी lot में से अपने आप को इतना अच्छा present करना है that people would want to recruit you for in a growth firm. तो उसमें जो मैं जहाँ पे वापस आता हूँ तो उसके अंदर वो presentation की तो मैंने बात की, उसके अलावा your ability वो present आपने करना क्या है, वो presentation material is going to be what you're going to talk about. अब unfortunately मैं अपनी बात को आगे जो बढ़ा रहा हूँ, unfortunately हम ये समझते हैं कि हमने reporting बड़ी अच्छी पढ़ ली, हमने law बड़ा अच्छा पढ़ लिया, लेकिन हमसे कोई current affairs के ऊपर बात करना चाहे तो हम आईवाई शेयर करेंगे, हमसे कोई किसी किसी भी मौजू के बारे में, किसी अच्छी किताब के बारे में, किसी अच्छी मूवी के बारे में, किसी लेटेस्ट क्रिकेट मैच के बारे में, किसी फुटबॉल मैच के बारे में, दुनिया के किसी भी मौजू के बारे में, everyone is not expected to know everything. हर एक का अपना कुछ area of interest हो सकता है, लेकिन अच्छे presentable areas of interest आप सबके होने चाहिए. आप सबको मैं अमूमी तौर पे मशवरा देता हूँ कि आप सबको अखबार पढ़ने की और अच्छे अखबार पढ़ने की आदत बनानी चाहिए. Tabloids नहीं पढ़े, फालतू टाइम तो वो भी पढ़ लें, लेकिन कम वक्त के अंदर अच्छे अखबार पढ़े, मतलब आप अच्छे डॉन पढ़े, बिजनेस वर्ल्ड पढ़े, न्यूज, अच्छे अखबार पढ़ने से, एंड ऑलवेज ट्राई कि आप उसमें से बिजनेस का पेज पढ़े, आप उसमें से इंटरनेशनल न्यूज का पेज पढ़े. आप लोगों का, यू आर बिजनेस प्रोफेशनल्स, अपने आप को, आप अपने आप को बच्चा मत समझिए. आप एक प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन में आ गए और आपने जो नेक्स्ट स्टेप जिसके लिए मैं यहाँ पे आया हूँ, दैट इज ज्वाइनिंग अ प्रोफेशनल फर्म. द डे यू स्टेप foot in a professional firm, so then you are part of a professional organization. You're no more only a student. आपकी पढ़ाई जा रही है, साथ साथ चलती रहेगी, लेकिन you are expected to be a professional. तो एक professional और chartered accountancy का professional, कि जिससे कोई layman भी बात करेगा तो वो ये expect करेगा कि इसकी knowledge and grip over and grip over financial matters must be impeccable. उसका knowledge about the current affairs of the country, the current affairs of the whole world should not be limited to 8 baje ki duniya news ki, express news ki, geo news ka bulletin, ya uska news jo uski knowledge hai wo limited nahi honi chahiye sham ke chalne wale talk shows pe. Uska knowledge should be substantiated by ki wo uske bare mein acche articles padhta hai Moses kism ke journals mein, akhbaron mein. तो फिर उसके बाद, और आप कभी ये करके देखें, तो इफ यू डू दिस कि आप किसी भी टॉपिक के ऊपर किसी अच्छे अखबार का कॉलम, आर्टिकल, डिटेल्स पढ़ें और उसके बाद शाम का टॉक शो देखें, तो यू विल रियलाइज कि वो बातें करने वाले कितनी बच्चों वाली बात है. एंड यू भी, आप यंगस्टर्स हैं, लेकिन अगर आप भी फर्स्ट हैंड नॉलेज हासिल कर लेंगे तो फिर आपको नजर आएगा के कितना फर्क है, लेकिन आपसे एक्सपेक्ट होता है. तो ये तो खैर बात आगे तक नहीं की, तो बात ये कि आपके पास यू शुड हैव टॉपिक्स टू टॉक अबाउट अदर देन जस्ट अकाउंटेंसी एंड द रिलेवेंट सब्जेक्ट्स. आपके पास बात करने के टॉपिक्स होने चाहिए, और ये अखबार पढ़ने वाली तो एक बात हुई, उसके अलावा यू शुड रीड गुड बुक्स. मैं इस चीज को मैं जाती तौर पर भी मैं, चूंकि मुझे बहुत इंटरेस्ट है इसमें और मैं इसको एक बड़ी अच्छी एक ह्यूमन हैबिट समझता हूँ. इसके अलावा आपके इंटरेस्ट जो भी हो, किसी का खेल में इंटरेस्ट हो सकता है, किसी का मौसीकी में इंटरेस्ट हो सकता है, किसी का ट्रैवलिंग, जो भी आपके इंटरेस्ट हो, इस चीज को प्लीज हवा मत बनाइए कि सीए का मतलब है कि इंसान की बाकी लाइफ खत्म हो जाती है. सीए की क्वालिफिकेशन, सीए की स्टडीज आर डेफिनेटली चैलेंजिंग, और सब कुछ साथ मेंटेन करना इज नॉट वेरी इजी, लेकिन सब कुछ बाकी अगर आप खत्म कर लेंगे, एंड ऑल आई हैव इन एन इंटरव्यू और इन माय इंडक्शन प्रोसेस टू लुक एट हिज रिजल्ट कार्ड, तो दैट्स नॉट गोइंग टू बी इनफ. यू हैव टू बी एबल टू ब्रिंग समथिंग मोर टू द टेबल. तो उसके लिए अगली बात ये कि आपको अपने जनरल नॉलेज को, अपने करंट अफेयर्स के नॉलेज को, अपने फाइनेंशियल विजडम को, अपने इंटरेस्ट्स को, इन सब चीजों को प्रेजेंट करना है. तो बेसिकली सिर्फ मैं उसके लिए, देयर इज नो
आई डोंट नो शायद पुनिया साहब आ गया हो, लेकिन हमारे जमाने में एक खास तरह के स्टूडेंट को ठीक ठाक कहा जाता था. तो हमें अब हो सकता है उससे आगे कुछ नई इस्तलाहत आ गई हो, स्लैंग ऑलवेज कीप्स चेंजिंग, लेकिन हमें स्ट्रीट स्मार्ट लोग भी चाहिए हो कि जो लोगों से बात कर सके, जो डील कर, क्योंकि प्रोफेशनल फर्म है ना, द यू कम इन टू द फर्म यू आर गोइंग टू बी ऑफ कोर्स ट्रेनिंग होंगी, आपकी टीम की सपोर्ट अवेलेबल होगी, बट यू आर गोइंग टू बी डीलिंग विद क्लाइंट्स, डीलिंग विद प्रोफेशनल पीपल. तो आप में वो अबिलिटी होनी चाहिए कि आप स्ट्रीट स्मार्ट हो, आपको दुनिया का पता हो, आप किसी से बात कर सकें, आपको बेसिक से आपको हिस्ट्री थोड़ी बहुत पता होनी चाहिए, आपको अपने मुल्क की ज्योग्राफी पता होनी चाहिए, आपको इर्द गिर्द के सर्कमस्टांसेस पता होने चाहिए, ताकि इट्स अ होल पैकेज के जिसके साथ आप अपने आप को प्रेजेंट कर सकते हैं और आगे चल सकते हैं. तो जब ये सब चीजें हम इकट्ठी कर लेते हैं, देन वी कम टू दिस लास्ट ट्रेट, then we can reimagine the possible. हम ये बात करते हैं कि जब हमारी फर्म से कोई सर्विसेज लेता है, जो हमें इंगेज करता है, तो हम उनको बाकी तमाम इंडस्ट्री से एक नॉच अप सर्विसेज देने की बात करते हैं. एंड वी डू नॉट हैव स्पेशल मशीन्स के जो ये काम करती है. हमारे पास कोई रिपोर्ट्स नहीं है, हमारे पास कोई प्लान एंड मशीनरी नहीं है, कोई स्टेट ऑफ द आर्ट टेक्नोलॉजी. Our strength is our people. A professional services firm ki plant and machinery uske log hote hain. So we make sure ki hum recruit bhi best log kare, we make sure ki hum unko train bhi kare, unko sikhaye bhi aur unko retain bhi kare, taaki hum apni jo state of the art technology hai usko state of the art rakhe aur us level pe maintain kare. Iske alawa अभी एक बात है और दैट विल कम टू द क्वेश्चन आंसर सेशन. हम लोग एक एडिशनल चीज जो वी हैव स्टार्टेड डूइंग इन आवर फर्म इज के वी वर गेटिंग अ फीडबैक फ्रॉम द स्टूडेंट्स, क्योंकि आप लोग जब बैक में यहाँ पे पढ़ने के अब तक तो यू आर फुल टाइम स्टूडेंट्स, और आप यहाँ पे दो साल डेढ़ साल जितने से भी आपको लगता है आप फुल टाइम पढ़ रहे होते हैं, उसके बाद जब काम स्टार्ट करते हैं तो उसके बाद आपकी पहली अटेम्प्ट जो आप देते हैं सीटेट की, इट इज आफ्टर वन एंड हाफ ईयर. तो लोग उसके अंदर उस डेढ़ साल के अंदर पढ़ाई से आउट ऑफ टच हो जाते हैं, बाजू का आउट ऑफ प्रैक्टिस हो जाते हैं एग्जाम प्रैक्टिस से. तो एज आर वी फेल्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हमें भी लोगों को थोड़ा सा एज अ फर्म इनकरेज करना चाहिए, तो वी स्टार्टेड दिस प्रोग्राम विद कोलैबोरेशन विद बैक, जिसके अंदर हम अपने जो लोग स्टार्ट करते हैं हमारे साथ ट्रेनिंग करना, उनके लिए एक टेस्टिंग रेजीम लेके आए हैं कि जब वो पहले साल के दौरान में पहले दो चार महीने के बाद उनके टेस्ट होना शुरू होते हैं, जो कि फॉर नेक्स्ट 6 to 8 months चलते हैं, सो दैट आप उन रेगुलर टेस्ट्स की वजह से अपनी प्रिपरेशन को जारी रख सकें और अपने आप को असेस करते रहें. तो वो टेस्ट पैक में डिजाइन होते हैं, टेस्ट चेक होते हैं, लेकिन कंडक्ट जो है वो हमारे फॉर्म में होते हैं. हमारी सर्विसेज जो है जब आप लोग फर्म में आते हैं तो ब्रॉडली लॉ ऑफिस में वी गॉट 3 डिपार्टमेंट्स, एश्योरेंस एंड बिजनेस एडवाइजरी है जहां पे एश्योरेंस इज ऑडिट ऑफ कोर्स, और उसी से रिलेटेड बिजनेस एडवाइजरी जिसमें जो एंटिटी के सिस्टम्स कंट्रोल्स वैलिडेशन इस तरह की चीजें इसमें शामिल होती हैं. उसके अलावा टैक्स एंड लीगल सर्विसेज हैं, एंड ग्लोबल रिस्क मैनेजमेंट सर्विसेज के अंदर रिस्क एडवाइजरी एंड स्पेशली के जहां पर एंटिटीज को आईटी सिस्टम्स ईआरपी सिस्टम्स को इंप्लीमेंट करने में हेल्प कर रहे होते हैं, दैट्स अ स्पेसिफिक नीच डिपार्टमेंट इज दैट. फॉर एडवाइजरी सर्विसेज के अंदर देन देयर आर फर्दर टाइप्स ऑफ एडवाइजरी. इंटीग्रेटेड एडवाइजरी वो होती है कि जहां पे एंड टू एंड क्लाइंट को सर्विसेज दी जाती हैं, एंटिटी के एस्टैब्लिश होने से मर्जर्स में ट्रांजैक्शंस में टेकओवर्स में और फिर उनको कंट्रोल्स डेवलप करने से लेके उनके ऊपर अश्योरेंस देने तक उनको थ्रू सपोर्ट किया जाता है. डील्स के अंदर लोगों की बिजनेस वैल्यूएशंस करना, ड्यू डिलिजेंस करना, अगेन मर्जर एक्विजिशंस टाइप चीजें करना, एग्जिस्टिंग कंपनीज के अंदर उनके कंट्रोल्स को देखना, उनके रिस्क्स को अंडरस्टैंड करना, एंड देन टेक्नोलॉजी के ऊपर लर्निंग और ट्रेनिंग थोड़ी सी. इसके अलावा वन ऑफ अदर programs that we have is that for all the students that the trainee students that we have, in fact for all the employees of our firm, we have this mentorship program ke jahan pe hum har shakhs ko
for every 10 students, a director या partner को उसका mentor assign कर देते हैं, so that everyone has a senior person, a chartered accountant, a well experienced professional to go to for any guidance that one needs to go एक program हमारा discussion of issues, problem, personal development के लिए एक बड़ा useful platform exist करता है. और broadly जिस तरह से अभी हम बात कर रहे थे कि बहुत ज्यादा तफसीलात तो आपको वक्त के साथ पता चलती रहेगी, इस दफा का प्रोसेस तो ऑलरेडी शुरू हो चुका है, लेकिन टिपिकली ये होगा कि हम लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन देते हैं फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में, फिर मेरा कल में टेस्ट होता है और मई के अंदर इंटरव्यूज हो रहे होंगे. ये मैं नेक्स्ट बैच के लिए बात कर रहा हूँ जो कि ऑनलाइन अवेलेबल है. द फर्स्ट कट जो गुफ्तगु मैं आप लोगों के सवालों के बगैर करना चाह रहा था, और इसके बाद अब आप लोग जो बात सवाल करना चाहें आप लोगों के सामने लो. आपको बस मैं ये कहना चाहूंगा कि आप जिस किसी भी फर्म में अप्लाई करें बिफोर दैट आपको पता होना चाहिए इस फर्म के बारे में, यू शुड नो अबाउट द फर्म. बिकॉज हम देखते हैं जब हम एसेस वगैरह चेक करते हैं उसमें सिंपल क्वेश्चन होता है रिगार्डिंग हाउ व्हाट डू यू नो अबाउट द फर्म, तो मोस्ट ऑफ द केसेस में लोगों को नहीं पता होता. आज के दिनों में इट्स वेरी सिंपल, आप नेट पे जाएं सर्च करें, हर फॉर्म की एक अपनी वेबसाइट है, यू कैन गो देयर, यू कैन सर्च अबाउट इट, और वो चीजें आप यानी यू कैन जस्ट राइट इट डाउन इन द एसेस और आराम से इजी नंबर्स में. इसके अलावा जब आप इंटरव्यू के लिए जाएं तो यू शुड प्रिपेयर फॉर द इंटरव्यू इन द राइट मैनर, लाइक आपको इस फॉर्म के बारे में पता होना चाहिए, आपने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है वो ध्यान से करना है. यानी मैंने देखा लोग अपने इंटरेस्ट लिख देते हैं इंटरनेट सर्विंग इज नॉट एनी इंटरेस्ट, फेसबुक ठीक है ये इंटरेस्ट नहीं है, ये हॉबी नहीं है ठीक है, तो आप लोगों ने वो क्योंकि दीज आर गोइंग टू बी प्रॉम्प्ट अबाउट, आपसे पूछा जाएगा इनके बारे में. लोग लिख देते हैं मैं बुक्स पढ़ता हूँ, जब इंटरव्यू में बैठते हैं आप बात करते हैं उनके साथ कि यार आप कौन सी बुक्स पढ़ते हैं, तो वहाँ आप क्यूलेस हो जाते हैं या सम नहीं बता पाते क्योंकि वो नहीं पढ़ते. फिर हमें ये लगता है कि यार ये नहीं पढ़ता और इसने वो चीजें नहीं ऐसी मेंशन कर दी हैं जो कि सुपरफिशियल है और वो उसका उसमें इंटरेस्ट नहीं है. इसी तरह क्रिकेट के बारे में लोग देते हैं, आम तौर पर बंदा कहता है मुझे क्रिकेट का पता होता है, कोई रीसेंट उसके मैचेस के बारे में पूछने या फिर कोई रीसेंट रिजल्ट के बारे में पूछने, वर्ल्ड कप प्लेयर कौन है उसके बारे में पूछने, इस तरह के क्वेश्चन होते हैं नॉर्मली जो क्रॉप अप आउट होते हैं फिर, क्योंकि हमें देखना होता है क्या वो बंदा जो अपनी एप्लीकेशन फॉर्म में बातें कह रहा है क्या वाकई ही हैज मोर इंटरेस्ट इन ऑल दिस थिंग्स अबाउट ठीक है. और आफ्टर गिविंग द मार्जिन के जाहिर है कुछ बातें इंटरव्यू में के प्रेशर में लोग सही नहीं कर पाते हैं, नहीं झिझकते हैं. मैंने भी जब फॉर्म में इंटरव्यू दिया था तो मेरी जिंदगी का चार्ट कौन फॉर्म में इंटरव्यू देना जरूरी है, पहला इंटरव्यू था, आप सबके साथ भी मोस्ट ऑफ द केसेस ऐसे ही होता है, तो उस चीज का मार्जिन रखने के बावजूद अगर किसी फॉर्म के ऊपर मल्टीपल बातें सुपरफिशियल हैं या इट्स अ हार्श वर्ड झूठ है, तो वो जो पहला स्टेप था ना इंटेग्रिटी वाला नहीं है किस तरह के डिफरेंट झूठ बोलेगा या कोई फॉल्स एलिगेशन डिफरेंट कर सकता है, तो फिर हम वहीं पे उसका बाकी सब चीजों के ऊपर तो टॉलरेंस हो सकती है, एक लेवल हो सकता है कि यार इस जज को अकाउंटेंसी 100 में से 70 की भी आती है तो हमारे लिए एक्सेप्टेबल है, या कोई शख्स टीम प्लेयर परफेक्ट टीम प्लेयर नहीं है बट रीजनेबली, लेकिन इंटेग्रिटी के ऊपर गुंजाइश को नहीं, क्योंकि चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म स्पेशली वैसे तो मैं जब बातें कर रहा हूँ आई कीप सेइंग कि तमाम प्रोफेशनल्स को अप्लाई करती है, लेकिन हमारा नेचर ऑफ सर्विसेज, हमारा नेचर ऑफ बिजनेस चल ही नहीं सकता इफ आवर क्लाइंट्स कैन नॉट ट्रस्ट अस विद देयर इंफॉर्मेशन, एंड इफ वी हैव समवन कि जिसको मैं ट्रस्ट नहीं कर सकता तो आई वुड रादर नॉट हैव हिम इन द फर्म, क्योंकि ये वो ऐसा पिलर है कि जिसके ऊपर सारी इमारत खड़ी है. ट्रस्ट इज is the foundation of this profession.
उसके अलावा स्ट्रीट स्मार्ट बनेगा तो जरूरी क्यों है कि आप लोगों के साथ कम्युनिकेट करें, क्योंकि हमारे क्लाइंट्स जो है ना दे एक्सपेक्ट वो चाहते हैं, वो बात करना चाहते हैं, ठीक है, और समटाइम्स आपको सडन इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है, वो आप जाते हैं स्ट्रेट में नहीं मिलती, आपको इधर उधर की बातें करनी पड़ती है, आपको देखना पड़ता है ये बंदे की इंटरेस्ट क्या है, उस इंटरेस्ट के बेसिस पे बात गुफ्तगू शुरू होती है, करते करते यू गेट द डिजायर्ड इन्फॉर्मेशन जो आपको चाहिए होती है। तो बात करने से या कम्युनिकेट करने से आपको इसलिए वी लुक फॉर पीपल जो कि इंटरेक्टिव सेशन में जा सकें, बात कर सकें लोगों के साथ, कम्युनिकेट कर सकें, क्योंकि अगर नहीं कर पाएंगे ना तो समटाइम्स वहां पे जाके क्लाइंट के सामने भी एम्बैरेसमेंट फील एम्बैरेसमेंट होती है। तो दैट्स व्हाई हमें पता है हमारे कल्चर में हर फर्म का अपना कल्चर होता है, तो कौन से लोग एम्बेड हो सकते हैं, तो बिकॉज वी हैव दिस वैल्यूज जो पांच इंडियन फ्रेंड की है, तो दैट्स व्हाई हम अपने न्यू रिक्रूट्स के अंदर भी वी ट्राई टू सर्च ऑल दीज वैल्यूज, तो जिन्हें मिलती है वही हायर। जी अब आप कोई क्वेश्चन अब लोग सवाल कीजिए, मैंने थोड़ा सा ब्रेक चाहिए था पानी सानी पीने के लिए आना। आपने उस तरह का सवाल पूछा जैसे मैं यहाँ इंटरव्यू लेने आया नहीं, ये बात बहरहाल है कि मैंने भी फॉर्म में बहुत से लोगों के इंट्रोड्यूस किए हैं, खुद भी को पहला इंटरव्यू था। ये जरूर है कि जो आपका पहला जिंदगी का इंटरव्यू होता है वो आपको जिंदगी भर याद रहता है, और स्पेशली अगर वो वेंचर कामयाब हो, इवन इफ इट्स नॉट सक्सेसफुल, तो आपको याद वो जरूर रहती है बातें। सवालों के अंदर आप देखेंगे, मैं जरा फैला के आंसर देता हूँ आपके सवाल को, कि कुछ सवाल तो यकीनन ऐसे होंगे जिनके स्पेसिफिक आंसर्स होते हैं। आपसे इंटरव्यू में हो सकता है कि कोई इक्का दुक्का सवाल टेक्निकल नेचर के भी किए जाएं, अकाउंटेंसी के बारे में, लॉ के बारे में, या आप जो सब्जेक्ट्स पढ़ के आए हैं, बट उसकी बेट एंड समटाइम्स जो इंटरव्यू ही है वो ये समझता है कि चूंकि मुझसे एक रिपोर्टिंग का सवाल पूछा गया और मैं दुरुस्त जवाब नहीं दे सका, तो वो उस पर काफी पहचान भी पास हो जाते हैं। लेकिन व्हाइल आस्किंग दोस क्वेश्चंस इज वन ऑफ द एरियाज के जिसके अंदर हम लोग को असेस कर रहे होते हैं, बट इट्स लाइक वन ऑफ फाइव, इनफैक्ट वन ऑफ सेवन में भी, तो उसकी वेटेज बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ पूछे जाते हैं। तो व्हाइल इस किस्म के सवाल टेक्निकल नेचर के सवाल तो ऐसे होते हैं कि जिनके जवाब येस और नो करके दिए जा सकते हैं, ज्यादातर केसेस के अंदर आप देखेंगे स्पेशली मैं अपनी फर्म की बात करता हूँ कि जहां पे आपसे ऐसे क्वेश्चंस किए जाएंगे कि जिनके ऊपर आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सकें, कि जिनका जवाब येस और नो ना हो, जिनका जवाब कुछ सिर्फ ऑब्जेक्टिव सा वन लाइनर ना हो, जिनके जवाब में आपको बोलने का मौका मिले, कम से कम एक दो तीन ऐसे सवाल आपसे जरूर किए जाते हैं, ताकि वो जो मैं सारी बात कर रहा था ना कि आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं, आपके पास बोलने के लिए क्या मौजूद है, आप जानते कितने चीजों को, कितना खुल के बात करते हैं, कितनी डू यू हैव एन ओपिनियन किसी चीज के बारे में, किसी तरह का भी ओपिनियन हो सकता है, लेकिन एक क्लूलेस पर्सन कि जिसको किसी चीज का पता ही नहीं है, ही हैज नो ओपिनियंस, इज एक्चुअली गलेबल, वो एक अनगाइडेड मिजाजी किस्म का बंदा हो सकता है। तो इसलिए आमतौर पर हम क्वेश्चन ऐसे करते हैं ज्यादातर, या ज्यादातर ना सी, लेकिन दो चार सवाल ऐसे जरूर करते हैं कि जिसके अंदर आपको बोलने का मौका मिल सके। तो मुझसे उन्होंने जो टेक्निकल सवाल किया था इंश्योरेंस के बारे में, वो बोलते बोलते मैंने कोई एब्सोल्यूट इंश्योरेंस का लफ्ज बोल दिया, तो जिसके ऊपर वो इंटरव्यू करने वाले साहब जो थे उन्हें अंदाजा हो गया कि इसने थोड़ा सा परेशान होकर रीजनेबल को एब्सोल्यूट बोल दिया, तो उन्होंने कहा हौसला करो दोबारा बताओ, और फिर दोबारा मैंने उनको बता दिया। तो वो साहब उस वक्त मैनेजर थे, आज पार्टनर हैं, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं। जिन लोगों के साथ यही मैच कर रहा था कि जिन लोगों के इंट्रोड्यूस किए थे आज तक मैं उनमें से अक्सर के साथ बड़े अच्छे आज तक दोस्त। तो
तो बहुत जन आप पीछे से कुछ कुछ सवाल कर रहे थे दोस्त. नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स अगेन ये जब आप अप्लाई कर रहे होंगे उस टाइम इट अनाउंस सूरत आपको देखते हो, लेकिन टिपिकली हम 6 अटेम्प्ट्स तक के लोगों से एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर देते हैं. हिस्टोरिकली आप लोग पे रहते हैं बट फॉर एवरी इंटेंशन वी सिट डाउन एंड डिसाइड के क्या क्राइटेरिया है. जितना आप जल्दी कर लेते हैं यू विल हैव अ बेटर चांस, बट दैट्स नॉट एन एब्सोल्यूट थिंग टू से. देयर आर लॉट ऑफ पीपल के जिन्होंने 3-4 अटेम्प्ट्स में किया हुआ होता है, दे डू नॉट गेट सिलेक्टेड बेस्ड ऑन वो सारी बातें जो मैं कर रहा था. एंड देयर पीपल के जिन्होंने 5-6 टाइम में किया होता है बट दे हैव बेटर पर्सनालिटीज, दे स्टिल गेट सिलेक्टेड. व्हाइल आई थिंक वो लोग के जिन्होंने 7-8-9 अटेम्प्ट्स में किया हो उनकी भी बड़ी अच्छी पर्सनैलिटीज हो सकती है, मे बी सम ऑफ देम आर वर्थ हायरिंग, लेकिन दैट मेक्स द पॉपुलेशन सो ह्यूज फॉर अस के उन लोअर नंबर ऑफ ऑर्ड्स के लिए मान लीजिए बड़ा मुश्किल है कि एक क्राइटेरिया से ज्यादा अपना अपने इंडक्शन को ओपन करें, क्योंकि आफ्टर ऑल देयर इज सो मच वी कैन अकोमोडेट इन आवर इंडक्शन प्रोसेस. जस्ट स्पेसिफिक चीजें जो अभी अरीन ने ब्रॉडली तो वही देखते हैं जो इंटेग्रिटी की बात की, मेक अ डिफरेंस की बात की, जो अभी 5 हमने सारे फैक्टर्स कंसिडर किए. दूसरा ये है कि जब आपसे इंटरव्यू में क्वेश्चंस होते हैं बेसिकली होते हैं कि वी एक्सपेक्ट यू टू स्पीक, ठीक है. हम यानी क्वेश्चंस सर्टेन क्वेश्चंस होते हैं जिसके ऊपर सिंपल एक क्वेश्चन है, बट डू यू नो व्हाट वी वांट टू टेल अस अबाउट योर सेल्फ, या टेल अस अबाउट योर सेल्फ. अब इसके अंदर जैसा अरीन ने बात किया है, मोस्ट ऑफ द पीपल हमें आंसर क्या देते हैं, छोटा सा एक आंसर बता देंगे कि मैंने ये किया मैंने ये किया. इसके अंदर रूम है टू स्पीक अबाउट मेनी अदर थिंग्स, ठीक है. तो बेसिकली व्हाट वी वांट इज व्हाट वी आर लुकिंग फॉर कि आप लोग कम्युनिकेट कितना अच्छा कर सकते हैं. आप जो बंदा ज्यादा कम्युनिकेट करेगा, ज्यादा सही तरीके से जवाब देगा या क्वेश्चंस के आंसर सही देगा, देयर आर सर्टेन क्वेश्चंस फ्रॉम डिफरेंट पैरामीटर्स जो हम कहते हैं. सर मैं आपको लेट मी टेल यू क्या जवाब हम नहीं चाहते. वो ये है कि जो इंटरव्यू देने वाला है वो अपना सीवी पढ़ के सुना, क्योंकि वो तो वो अपना फॉर्म तो अप्लाई कर चुके हैं, मेरे पास वो स्टैंडिंग इंफॉर्मेशन अवेलेबल है. उसके अलावा इट इज ओपन थिंग, आप कुछ भी बता सकते हैं, आप कोई भी ऐसी बात कर सकते हैं जिससे आप अपनी शख्सियत को एक्सप्लेन कर रहे हैं, बट अपना जो जो फॉर्म जो स्टेटेड इंफॉर्मेशन है उसको रिपीट जो जब आप करेंगे तो यू विल नॉट बी एडिंग एनीवेयर. बात लोग अपना बैकग्राउंड बताते हैं, बाज लोग अपने इंटरेस्ट बताते हैं, बाज लोग ये बताते हैं कि जी मैंने मुझे सोशल सर्विसेज का इंटरेस्ट है, मैंने फलानी जगह पे इंटर्नशिप की थी, मैंने फलानी जगह पे ट्रेवल किया था. तो आप हर किसी की अपनी स्ट्रेंथ हो सकती है, आपको अपनी बेसिक इंट्रोडक्शन के अंदर अपना बेस्ट पार्ट ऑफ योर पर्सनैलिटी प्रेजेंट करना, ठीक है, स्टैंडिंग इंफॉर्मेशन. एंड टू आंसर योर अर्लियर क्वेश्चन, जो की बातें हैं your ability to communicate, your ability to build and sustain relationships, your ability to be a good team player, और ये चीज़ जो सवाल की सूरत में नहीं की जाएगी तो इसकी integrity. लेकिन बाकी जो बातें मैंने कही ये भी सब आप demonstrate कर रहे हैं. समय सेंस के नहीं कि मेरे तो दोस्त यार कोई नहीं है, बस हॉस्टल में रहता हूँ बैठ जाता हूँ और वो अपने बैकग्राउंड में बातें बता रहे हैं. समय की ये जी मैंने बड़े कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट किया है, मैं इंटरव्यू कॉल के लिए देखो पहला क्राइटेरिया टेस्ट था,
उसके बाद हम शॉर्टलिस्टिंग करते हैं फॉर इंटरव्यूज, उसके अंदर आपके डेस्क के मार्क्स, आपके नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स और आपके उससे पहले की एजुकेशन जो कि मैट्रिक एसएससी ओए लेवल्स है वो सब की वेटेज है, उस सब के बाद लोगों को हम रैंक करते हैं। सर हम किसी भी फर्म को किसी के साथ में से नहीं करते, लेकिन इंटरव्यू में हमसे ये स्टेप किया जाता है कि आप वो फर्म जो कि हमारे पास हुआ लेकिन और तो लोग के मैं हम लोग ऐसे लोगों को रिटेन नहीं कर सकते जो दूसरे फर्म पर रजिस्टर हो चुके हैं। वी विल नेवर डू दैट इन किसी और से नहीं, तो हम छोड़ देंगे। अगर वो कहीं पे और पे रजिस्टर नहीं और मेरे पास आया है तो जरूर है, बिस्मिल्लाह करें। वी कभी डोंट आस्क दैट क्वेश्चन, आई आई डोंट नॉट बी एबल टू। नॉर्मल असूल में आपको गुफ्तगू का ये बताऊंगा, दिस इज जेनेरिक, ये जिस जबान में सवाल पूछे जा सकता है नॉर्मल असूल, लेकिन वी डोंट माइंड कोई शख्स उर्दू में अच्छा कम्युनिकेट कर रहा हो लेकिन अच्छा कम्युनिकेट कर रहा हो तो डजंट। सर वो फॉर काउंटिंग नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स सर जो जैसे अटेम्प्ट होती है कि उम्र में क्या है वो काउंट होती है। मैं अपने को टेक्निकल सवालों के जवाब नहीं दूंगा, शुरू में मना कर सर एडमिनिस्ट्रेटिव बातें नहीं करूंगा। सर मुर हां जी सिलेक्शन इंटरव्यू प्रीमेडिटेटिव बहुत लो परसेंटेज ऑफ एक्सेप्शन कंप्लीट पैकेज होता है तो बाजू का लोग अपनी अंदर क्वालिटी की वजह से दे मेक अप फॉर देयर लेस नंबर ऑफ परफॉर्मेंस। ये इट अब जो सॉफ्ट स्किल इनके अलावा से कोई कोचिंग इंप्लीमेंट करेंगे जो ट्रेनी मतलब अगर आप ये कोर्सेज कोई भी मैं ये नहीं कह सकता कि कोई भी कोर्स ऐसा है कि जिसकी वजह से यू गेट अ वेटेज इन द प्रोसेस, लेकिन आप अपनी शख्सियत के मुताबिक कोई कोर्स करने की वजह से अपनी प्रेजेंटेशन को बेहतर कर सकते हैं तो बिस्मिल्लाह, ठीक है। यू फील कि यार मेरी अंग्रेजी लग से वो कहता है कि मेरी अंग्रेजी वीक है और मैं इंग्लिश स्पीकिंग का कोई कोर्स पढ़ लेता हूँ तो इट्स अ गुड थिंग कि ही इज वर्किंग ऑन हिज पर्सनल वीकनेस और वो उसको कवर अप करता है अपने एग्जाम में, तो बिस्मिल्लाह। लेकिन मैं कोई एक कोर्स रेकमेंड या सजेस्ट नहीं कर सकता। उसकी वेटेज बहुत ज्यादा नहीं है लेकिन आपके मैट्रिक एफएससी या ओए लेवल्स की भी वेटेज है हमारे कोर्स में। आई कैन नॉट डिस्क्लोज कि कितनी है लेकिन वेटेज है। मैं आपको बता देता हूँ जो जिसको मैं अच्छा इंटरव्यू नहीं समझता उसमें सबसे बड़ा मसला ये होता है कि पीपल आर नॉट एबल टू कम्युनिकेट, एक सबसे बड़ा मसला ये होता है और दूसरे कुछ बुनियादी कंसेप्चुअल चीजों के ऊपर बॉम्बी मार्क। इट कुड बी रिलेटेड टू एथिक्स, इट कुड बी रिलेटेड टू योर पर्सनैलिटी, तो और कोई भी ऐसी चीज करना कि जिससे आप इंटरव्यूअर को या फर्म को ऑफेंड करें, यू हैव टू बी अ नाइस पर्सन ना। आप अपनी बेस्ट पर्सनैलिटी प्रेजेंट कर रहे हैं, किसी कह रहे हैं मुझे रिक्रूट कर लो, तो जिनका इंटरव्यू अच्छा नहीं होता वो सबसे मेन रीजन नहीं होती है कि वो कम्युनिकेट नहीं कर रहे, वो ऐसे क्वेश्चन के जिसके ऊपर हम डिस्कशन एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं येस नो आंसर दे रहे, डिस्कशन को क्लोज कर रहे होते हैं बोलने के लिए। तो बुरा इंटरव्यू वो होता है जिसमें आप बोलने से घबराएं। इफ यू आस्क मी बिल्कुल सिंपली, तो जो शख्स बात ही नहीं करेगा
उसका बुरा कुछ नहीं है। नहीं मतलब अगला साल करते हैं, वी नो हाउ टू लेकिन बाजू का तो जरूरत से ज्यादा बोलते हैं, और बाजू का बड़ा अच्छा लगता है कि बोल रहे हैं, लेकिन बहरहाल वक्त की लिमिटेशन होती है, आपने इंटरव्यू के लिए 15-20 मिनट रखे हैं, बहुत ज्यादा बोल रहे हैं तो घंटा ले लेगा, तो उसको मिलकट आंसर और अगला सवाल कर देंगे। अगर अगर इंटरेस्टिंग बात कोई ज्यादा भी कर रहा है और हमें रोकना पड़ा है तो दैट्स वन थिंग, लेकिन अगर आप बिल्कुल ही तो वो इट कैन गो नेगेटिव यस। बाज़ुकात यस कम्युनिकेशन के ऊपर एक चीज मैं ऐड कर दूं कि बाज़ुकात इस कम्युनिकेशन का ये मतलब नहीं है कि आप उसको उस इंटरव्यू को व्हाइल आई एम सेइंग कि आपको खुल के बात करनी चाहिए, यू हैव यू शुड हैव द एबिलिटी टू कम्युनिकेट, इट डज नॉट मीन कि आप उसको अपनी कैंटीन की या ड्राइंग रूम की टॉक समझ लें और बिल्कुल रिलैक्स होकर लतीफे सुनाने वाले बोलना चले जाए, अदर एंड भी होता है, तो इट्स स्टिल अ फॉर्मल मीटिंग एंड बट यू हैव टू स्पीक, यू हैव टू कम्युनिकेट, यू हैव टू प्रेजेंट योरसेल्फ। सर जनरली दिस क्वेश्चन इन इंटरव्यूज के आपकी वीकनेसेस क्या हैं सर, इसके आंसर में लाइक जो पैनल बैठे होते हैं, आर दे लुकिंग फॉर लाइक रॉक हार्ड फ्लॉज या ऐसी वीकनेसेस दैट द कैंडिडेट कैन टर्न इनटू स्ट्रेंथ्स? यस यस, असल में हम चाहते ये हैं कि, वैसे तो बड़ा क्लीशे सा क्वेश्चन है, लेकिन हम चाहते ये कि इज द पर्सन अवेयर ऑफ हिमसेल्फ नॉट, फॉर समवन हु सेज कि जी नहीं मुझे पता नहीं है या मैंने कभी सोचा नहीं है, ये सवाल क्लीशे से सवाल है, सबको पता होते हैं, तो यू शुड हैव थॉट अबाउट सच क्वेश्चंस। इंटरव्यू की तैयारी करने की जो बात की थी अब्दुल्ला ने, आपको इंटरव्यू की तैयारी करने पे हमारी वेबसाइट पे भी मटेरियल मिलेगा, आपको जनरली इंटरनेट पे यूट्यूब पे हजार जगह पे चीजें मिलेंगी, और सिर्फ हमारी काम नहीं, आपने कहीं पे भी इंटरव्यू देना हो, एक अच्छा इंटरव्यू देने के लिए अपने आप को प्रिपेयर कीजिए। आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो उसकी बुनियादी बातें आपको ही बताई जाएंगी कि आप जो जॉब जिसके लिए अप्लाई कर रहे हो उसकी रिक्वायरमेंट्स का आपको पता होना चाहिए, उस जिस जगह पे अप्लाई कर रहे हो उसका पता होना चाहिए, इफ यू नो के इंटरव्यू कौन ले रहा है तो उसका भी पता होना चाहिए, अगर इन सम केसेस यू नो के किसको इंटरव्यू देना है, तो आपको उसकी तैयारी करनी है और जो टिपिकल क्वेश्चंस होते हैं उनके आंसर्स आपको बनाने चाहिए। वीकनेस बास लोग अपनी वीकनेस को ये बताने, मैं बहुत ऐसी वीकनेस ही बतानी चाहिए कि जिसका कोई रेमेडियल एक्शन आपके पास ना हो, आप ऐसी वीकनेस जरूर बताएं कि जिसको आप यू कैन इंप्रूव ऑन। असल में जो ACCA भी है ना, इट इज बेसिकली इक्विवेलेंट होता है, उसको एडिशनल पेपर्स ही देना पड़ रहे होते हैं, तो ACCA कैब से फॉर द पर्पस ऑफ इंडक्शन एक नॉच नीचे है ना, जिसने ACCA किया हुआ है उसने 6 पेपर और देने, तो ACCA जिसने किया होता है वो तो इनफैक्ट कैब के एडिशनल पेपर दे के आ रहा होता है, तो उसको हम एज अ वेटेज कोई एडिशनल बेनिफिट एज अ वेटेज नहीं दे रहे होते, बट हैविंग स्टडीड एडिशनल सब्जेक्ट्स अगर वो आपकी शख्सियत में आपके आंसर्स में रिफ्लेक्ट करता है तो उसका आपको जरूर माइलेज मिल जाए, क्योंकि ACCA ने वो बहुत से ऐसे सब्जेक्ट्स पढ़े होते हैं जो भी कैप में नहीं पढ़े होते, वो आपकी शख्सियत में नजर आना चाहिए, वो अगर आता है तो फिर उसका फायदा आपको जरूर होगा। और जनाब उसको हम इंडक्ट नहीं करेंगे। राइटिंग स्किल्स के ऊपर आई एम नॉट टू श्योर, क्योंकि शायद पिछली दफा या पिछले साल में मैंने एक आध कैंडिडेट ऐसा देखा था जिसका पेपर पे उस पर डेफिशिएंसी आ गई थी, बट कैफ का पेपर रहना इज नॉट अ चॉइस। अच्छा, आपके सवाल का जवाब ये था कि हम नॉर्मली FTS बैच से ट्रैक करते हैं, मिनिमम क्राइटेरिया या तो वो वाली जॉब जो तफसील आप बता रहे थे, आई एम नॉट अपडेटेड ऑन इट, बट FTS बैच इज अ वेरी सिंपल फॉर अस। सिर्फ पार्ट टाइम इंटरव्यू होता है तो इन फर्स्ट फ्यू सेकंड्स फर्स्ट फ्यू मिनट्स पार्ट टाइम जब क्या चीज देखते हैं, जब हम वॉक करके रूम में आते हैं तो फिर बैठते हैं उसी दौरान वो सिलेक्शन करते हैं। इट्स नॉट ऑलवेज दैट,
इट्स नॉट ऑलवेज लाइक दैट कि वो सिर्फ आपके आने और बैठने पे सिलेक्शन कर लेंगे लेकिन आपके आने और बैठने के ऊपर आपके आने और बैठने के ऊपर सिलेक्शन का फैसला शायद ही होता हो लेकिन ना रखने का फैसला बात हो जाता है ठीक है मैंने क्या बात की थी आपसे आपने इट इज एन अपॉर्चुनिटी टू प्रेजेंट योरसेल्फ अब आप इस तरीके से आते हैं कि आप अपने लिबास से अपनी चाल से अपने लहजे से अपने कहते से अपने फेशियल एक्सप्रेशन से अपने हेयर स्टाइल से किसी भी चीज से एक बुरी प्रेजेंटेशन दे देते हैं इन स्प्लिट सेकंड तो वो क्या कहते हैं फर्स्ट इंप्रेशन तो वो फर्स्ट इंप्रेशन जरूर होता है अगर वो नेगेटिव हो तो आप अब खैर उसके बाद भी यू गेट अ चांस टू मेक अप योरसेल्फ लेकिन पहला इंप्रेशन बुरा नहीं देना चाहिए क्योंकि देन यू आर ऑलवेज ट्राइंग टू गेट आउट ऑफ दैट गुफ्तगू की थी ना वो इंटरव्यूअर आपसे डिस्कशन चाह रहा होता है ठीक है वो आपको चैलेंज करता है कि अब तुमने जवाब दे दिया मैं कहता हूं कि दुरुस्त नहीं है तो अब अपने जवाब को साबित करोगे क्यों दुरुस्त है ठीक है ना मैंने आपसे अर्लियर ये कहा था ना कि in at least 3-4 questions in every interview, we try to induce discussion. तो वो आपको rebut करने का मकसद होता है, interviewer को भी पता होता है आपका सवाल जवाब दुरुस्त है, लेकिन आपसे दलाइल मांगे जा रहे होते हैं अपने जवाब के आप उसके रेस्पॉन्स के अंदर वो बात उधर बात से चेंज जाती है कि समटाइम्स इंटरव्यू वांट्स टू नो कि इन सर्टेन उसे बात उधर इंडिकेशन मिलती है कि कैन दिस पर्सन बी ऑन एन एस्टेब्लिश्ड और एक्सेप्टेबल रॉन्ग साइड ऑफ एन आर्गुमेंट तो इसलिए बाजू का आपके बात छेड़ी जाती है तो अगर कोई आपसे बात छेड़ता भी है तो आप हमेशा कोशिश कीजिए कि मोहताज जवाब दें कभी भी एक्सट्रीम पोजीशंस ना लें मॉडरेट पोजीशंस लें आपसे कोई उसके ऊपर जो खतरनाक बात हो सकती है और ये सवाल उसी केसेस में पूछे जाते हैं जहां पे इंडिकेशन नजर आए जिस कि ये किसी एक एक्सट्रीम पे तो कोशिश ये करनी चाहिए कि अगर ऐसी डिस्कशन हो बिल्कुल ठीक है तो आगाज नहीं करनी चाहिए लेकिन अगर आपसे बात की जाए तो एक रीजनेबल और वही बात है कि रीजनेबल पढ़ा लिखा बैक बाय जो गुड नॉलेज आंसर होगा तो करनी पड़ेगी नो फॉर्म स्पेशली आर फॉर्म वी हैव नो एंड आई कैटेगोरिकली से वी हैव नो रिलीजियस और पॉलिटिकल बायसेस आई कैन बी एज सर्टेन अबाउट इट एज एनीथिंग ठीक है लेकिन एट द सेम टाइम इफ यू आइडेंटिफाई कि ये बंदा बायस और डिस्टर्बेंस क्रिएट कर सकता है तो वी हैव टू फिल्टर देम ताकि हमारा वो कल्चर ऑफ नो बायस इफेक्ट ना हो कायम ना वो चीजा कायम सर एक स्टूडेंट जो आपके पास में एक हार्ड बिजनेस स्टूडेंट है वो सर स्टडीज की लिमिट्स में आया है यूएसए में नहीं पढ़े थे आगे सीए में आया है वो इस रेस में है कि मैं जल्दी से गैप फिल्टर कर दूं वो फास्ट ट्रैक में गया फिर उसके पास टाइम नहीं है वो न्यूज़पेपर पढ़े बुक्स पढ़े और फिर हम ऐसे में से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उसको सब कुछ मैं इसीलिए अभी आके बता रहा हूं मैं इसलिए अभी आके बता रहा हूँ कि अगर वो पर्सन के जो ये समझता है या जिसका ये फास्ट ट्रैक और सारा रूटीन है कि वो सिर्फ अपनी पढ़ाई वगैरह कर लेगा तो ही कैन बी अ गुड स्टूडेंट मेरे क्राइटेरिया पे गुड प्रोफेशनल नीड्स टू हैव दैट दोस क्वालिटीज एज वेल मैं अभी मैं करेंगे लेकिन मे बी यू स्पेंड यू विल ईक आउट हाफ एन आवर ऑफ योर टाइम अ डे जिसके अंदर मे बी आप अपनी कोई और एक्टिविटी मे बी यू विल इवन रिड्यूस योर स्लीप या अपना फेसबुक या अपना जनरल ब्राउजिंग या एनीथिंग बट वी विल एक्सपेक्ट कि लोग सिर्फ ठीक है ना
इसको ना स्टार्ट करने के लिए आपने फेसबुक की करना है इस्तेमाल तो उसके ऊपर आप बीबीसी सीएनएन वॉशिंगटन पोस्ट इन सब चीजों के पेजेस को फॉलो करें एटलीस्ट आपको कुछ ना कुछ कोई इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी एवरी नॉट देन आप किसी लिंक को क्लिक करके कोई आर्टिकल पढ़ लेंगे कोई हो सकता है शॉर्ट सी 3-3.5 मिनट की वीडियो में आपको किसी करंट इशू के ऊपर एक समरी मिल जाए लेकिन आपको इंटरेस्ट क्रिएट करना पड़ेगा दुनिया के बारे में अखबार खोल लेना सोशल मीडिया तो मैं इसलिए कह रहा हूँ समवन हु इज हुक्ड ऑन टू सोशल मीडिया कैन ऑल्सो यूज दैट इन अ पॉजिटिव सेंस लेकिन अगर आप अपने कोकून में अपने बबल में हैं जिसके अंदर योर ओनली स्किल इज पासिंग दोस एग्जाम्स क्विकली Unfortunately, that's not going to be enough. That's not the requirement purpose of this profession. ठीक है, हमने जब काम करना है, देखिए, a good student वो अगले तीन CFAP के पेपर भी बड़ी जल्दी पास करने का लेकिन मसला ये है कि मैंने तो उसको दूसरे दिन भेज देना है एक क्लाइंट के पास क्लाइंट को फेस करने सर्व करने के लिए तो उसके उसके पास अगर दुनिया के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन को नॉलेज को बात करने का टॉपिक इनफैक्ट जो बिजनेस की ट्रांजेक्शन उन्होंने देखनी है उसके लिए कॉमन सेंस जनरल नॉलेज नहीं होगा तो ही विल स्ट्रगल शी विल स्ट्रगल इसलिए इसको जरूरी समझ के करें इसको जिस तरह से पढ़ाई जरूरी है उस तरह से जरूरी समझ के इंटरेस्ट क्रिएट करें जितना मेल्स होना चाहिए इसमें कोई कोई तफसीस नहीं होनी चाहिए देखिए ना आप जिस प्रोफेशन में आप डील कर रहे हैं वहां पे यू आर द ऑडिटर ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को फीमेल ऑडिटर या मेल ऑडिटर तो नहीं होता ऑडिटर होता है ना अब ऑडिटर ने ट्रांजेक्शन को समझना है ऑडिटर ने बिजनेस को समझना है ऑडिटर ने क्लाइंट से डील करना है वो ठीक है इट डज नॉट मीन कि हम अपनी मुआशरती या सोशल जो नॉर्म्स हैं जो लिमिट्स हैं हम उनको क्रॉस करने की बात करें लेकिन अबिलिटी टू अंडरस्टैंड एन एंटिटी अ प्रोसेस अ ट्रांजेक्शन अ बिजनेस वो तो डिफरेंट नहीं हो सकती ना हेंस कोई फर्क नहीं होना चाहिए इसलिए Maybe you have to put an extra effort, लेकिन कीजिए प्लीज देखिए कोई काफी हर किसी का कोई ना कोई एक पर्टिकुलर एरिया ऑफ इंटरेस्ट हो सकता है और मैं ज्यादा तौर पर इस चीज से कायल हूँ कि आप कुछ भी पढ़ते हो ना पढ़ने से बेहतर है और आप इस्लामी किताबों की बात करें लेकिन बात बात होते हैं लोग कहते हैं इस्लामी बुक्स पढ़ते हैं और हमारे चार के पैनल में किसी एक को इस्लामिक बुक्स अभी होता है जब पूछे तो पता चलता है कभी कोई किताब नहीं पढ़ी तो आपने किसी भी टॉपिक के बारे में अगर ध्यान लगा के पढ़ा है तो हमेशा आपको उसका पॉजिटिव हमारी तरफ से भी रिस्पॉन्स मिलेगा आपकी शख्सियत में भी नजर आएगा आपको उसका फायदा ही होगा तो अगर किसी शख्स को फिक्शन या फैंटेसी पढ़ने का शौक है तो मैं उसको भी इनकरेज करूंगा जिसको फिक्शन पढ़ने का शौक है मैं उसको भी इनकरेज करूं पढ़ने से इमेजिनेशन वसी होती है उसका हमेशा फायदा ही बहुत इंटरनेशनल क्राइसिस की थी वो था जमान खशोगी का मर्डर साउदी काउंसलेट में वन जी जी आगे चलें जिसका हमारे ख्याल में हर माकूल आदमी को पता होना चाहिए नहीं दैट डिपेंड्स ये ओपन इसका मैं जनरल आंसर नहीं दे सकता इट डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ वर्क दैट वी हैव एट दैट पीरियड ऑफ टाइम टिपिकली ये होता है कि अमूमन लोगों को ज्यादा वॉल्यूम ऑफ पीपल हमें इंश्योरेंस एंड बिजनेस एडवाइजरी में चाहिए होते हैं लेसर वॉल्यूम इज रिक्वायर्ड इन टैक्सेशन उसकी नेचर ऑफ एंटिटी एज सच लेकिन इसके ऊपर ना हम कोई कमिटमेंट पहले से करते हैं ना कर सकते हैं ना करनी चाहिए वंस यू गेट इन टू द फॉर्म आपको बेस्ट एक्सपीरियंस इंशाल्लाह मिलता है ठीक है जी आई थिंक हम इसको कर लेते हैं माइंड अप ठीक है जी अच्छा जी तो होपफुली आप सबके लिए कुछ वेरी यूजफुल सेशन
For me, if I, although I missed many portions of the session, but for me, if I can summarize, then I'm sure Aleem Saab or Gula ne bhi ye baat ki hogi, because I especially caught the questions at the end. KR, we're studying AFC right now, we're studying CAF right now, back mein to jab aate hain, to start hota hai ki ji kitabe kholo, aur hum 1 baje tak 2 baje tak aap logon kitabon pe focus karte hain, theek hai, test, attendance, quiz, whatever, theek hai, but we are teaching you to become chartered accountants, theek hai, and we want to open your eyes as early as possible, even at AFC level, theek hai, even at AFC level, they are becoming chartered accountants, especially in today's world, in today's competitive world, is not just these books, it goes beyond these books. Books, results is a very, very basic and a very, very high priority, but aaj ki duniya itni competitive ho gayi hai ki wo aapse aur cheeze demand karti hai. Wo demand karti hai ki aap books se aage aapke paas current affairs ka knowledge ho, aapke paas hobbies ho, sports ho, aur cheeze ho, and sabse zyada wo demand karti hai ki you are a balanced person. You are not extreme in anything. You are not extreme in studies. You are not extreme in socializing. You are not extreme in politics. You are not extreme in religion. You are not extreme in gender discrimination. And you are not extreme in any sort of thing that you can think of. Yeah, as a society, but especially as a chartered accountant, I think this is the important thing that we need to look into. ठीक है, तो मैंने आप लोगों से कहा कि जी प्रोसीजर क्वेश्चन तो आप लोग पूछते जाएंगे, वो तो उसकी लिस्ट खत्म नहीं होती, लेकिन आप लोगों ने ये देखना है कि व्हाट इज द थिंग दैट टॉप फर्म्स लाइक फर्गसन, लाइक पीडब्ल्यूसी आर लुकिंग फॉर, एंड आई वुड थिंक दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज वी नीड टू टेक अवे विद दैट. आई थिंक आप गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर फर्गसन.